Okay, so we'll start with chapter 2. Poly means many. Nomial means terms. Many terms makes polynomial. So how you distinguish many terms? So suppose A plus B. So A plus B. The plus will separate the two terms. Okay, so how many terms are there? Here in this case, in A plus B, how many terms are there? Two terms. So it is denoted as by matlab two. By matlab two. Binomial. Binomial. Two terms. Two terms. Okay? If it is A plus B plus C, how many terms are there? Three. This is tri. If it is only A, monomial. Monomials or NO, you can cancel it out. Monomial. You can write as monomial. Okay? So if it is only one term, it is monomial. If it is two term, it is binomial. If it is three term, it is trinomial. Three terms are the trinomial polynomial. Four terms are the polynomial. Uske aage ka naam nahi likha hai, it is polynomial. Okay? So now we will categorize this term into linear. Linear. Quadratic and cubic. Now linear, how you will identify linear? This is not new to you. You have studied in standard 9. How you will categorize linear polynomial? General form is polynomial is represented as P of x. P of x. P of x. तो लीनियर पॉलीनोमियल का क्या होता है? ए एक्स प्लस बी. ये x का पावर, x की डिग्री क्या है? 1. डिग्री ऑफ x इज 1. सो इट इज कैटेगराइज्ड एज लीनियर पॉलीनोमियल. व्हाट इज दिस? लीनियर पॉलीनोमियल. ओके, लीनियर पॉलीनोमियल का ग्राफ क्या होता है? लीनियर पॉलीनोमियल अगर आप पेपर पे ग्राफ ड्रॉ करने जाओगे तो इट विल बी अ स्ट्रेट लाइन. ये एक्स वाई एक्सिस है. If you draw the graph, it is a straight line. It is a straight line. Linear, L I N E. Line, linear ke andar se kya nikla hai? Line. A R. So line is the graphical representation of linear polynomial. Kya padhaya? Padh raha. Chalo. Next is quadratic polynomial. What is quadratic series? What is quadratic? So मैं लिखूंगा P of x is equal to general form है a x square plus b x plus c. degree क्या है? कहाँ पता चलेगा degree कौन सा है? ये रहा. x का power क्या है? 2. this is degree. degree equal to what? 2. degree क्या होगा? इसका 2 होगा. okay? आगे इसका graphical form क्या होता है? इसका graphical form क्या होता है? graphical form is parabolic curve. graphical form. ग्राफ कैसा दिखता है? आइदर कॉनकेव अपर एक्स एक्सिस को टच नहीं करेगा, आइदर एक्स एक्सिस को एक ही पॉइंट पे टच करेगा लाइक दिस, और इट मे टच द एक्स एक्सिस इन टू डिफरेंट पॉइंट, टू डिस्टिंक्ट पॉइंट. सो दिस इज कॉनकेव अपवर्ड. इसको क्या बोलेंगे? पैराबोलिक कर्व. पैराबोलिक कर्व. और यू कैन राइट कॉनकेव अपवर्ड. क्या होगा ये फॉर्म? कॉनकेव अपवर्ड, या आप बोल सकते हो पैराबोलिक कर्व. अब वो ये अपवर्ड कब आएगा, डाउनवर्ड कब आएगा, वो डिपेंड करता है. ये ऊपर के साइड क्या कब आएगा, आइदर एक्सिस को टच करेगा नहीं करेगा या दो पॉइंट पे करेगा, वो सब डिपेंडेंट केस है, वो बाद में डिस्कस करेंगे. लेकिन अब अपवर्ड क्यों आ रहा है? व्हाई इज कॉनकेव अपवर्ड? इट इज डिपेंडेंट ऑन ए. व्हाट इज ए? व्हाट इज ए? Coefficient of x square. What is a? Coefficient of x square. X square के आगे का जो number है उसको क्या बोलेंगे? Coefficient of x square. X के आगे का number कौन सा है? B. What is it called? Coefficient of x. What is c? Constant. अगर आपकी a की value greater than 0 है, positive value है, x के आगे का polynomial का form क्या होगा? Positive होगा. तो it will be concave upward. ये concave downward भी आ सकता है. क्वाड्रेटिक कर्व कैसे आ सकते हैं? कॉनकेव डाउनवर्ड भी आ सकते हैं लाइक दिस से.
कॉनकेव डाउनवर्ड मतलब ऐसे, लाइक दिस, और इट मे नॉट टच इवन एक्स एक्सिस, लाइक दिस। अब ये डाउनवर्ड आएगा कैसे पता चलेगा? कैसे पता चलेगा कि ये नीचे की साइड का होगा? मतलब पैराबोलिक डाउनवर्ड, या फिर यू कैन राइट इट एज पैराबोलिक कॉनकेव डाउनवर्ड, यू कैन राइट इट एज कॉनकेव। आपने अमर सर ने पढ़ा होगा कॉनकेव क्या होता है, ऐसे लाइक दिस। कॉनकेव लेंसेज आर ऑफ दिस फॉर्म, आइदर दिस और दिस, केव बनता है। अगर इसको बंद करेंगे केव जैसा बनेगा, कॉनकेव और दिस, सो आइदर डाउनवर्ड या फिर अपवर्ड। सो डाउनवर्ड लाइक दिस, कॉनकेव डाउनवर्ड। कॉनकेव डाउनवर्ड क्या होता है? नीचे की साइड का। अब ये कब होगा? When this concave, it will be concave downward when a is less than zero. What do you mean by less than zero? Zero से less. Zero से less मतलब कौन सी वैल्यू? Negative value. कौन सी वैल्यू होते हैं वो? Negative value. So a less than zero पे ये क्या आएगा? Concave downward. What we did? क्या discuss किया? Cubic. Cubic polynomial. क्यूबिक पॉलीनोमियल। नाउ व्हाट इज क्यूबिक पॉलीनोमियल? हाउ यू विल राइट क्यूबिक पॉलीनोमियल एज? जनरल फॉर्म क्या होगा? p ऑफ x इज इक्वल टू a x क्यूब प्लस b x स्क्वायर प्लस c x प्लस d। बहुत ध्यान रखना बेटे, ये चैप्टर में टाइप ऑफ पॉलीनोमियल, कोएफिशिएंट ऑफ x क्यूब सब समझना पड़ेगा। व्हाट इज a हियर? कोएफिशिएंट ऑफ x क्यूब। व्हाट इज b हियर? कोएफिशिएंट ऑफ x स्क्वायर। व्हाट इज c हियर? What is the constant? अब यहाँ पे इसका ग्राफ n for November shape होता है, like this. इसकी ज़रूरत नहीं, November shape, like this. Okay? अब it may intersect in 3 point, it may intersect in 1 point, it may intersect in 2 point. It depends on the factors or the zeros that are obtained here. So, ये depend करता है कि कितने point पे touch करेगा। बराबर। सो दिस इज एन शेप कर्व। ओके, दिस इज योर क्यूबिक पॉलीनोमियल। क्या है ये क्यूबिक पॉलीनोमियल? व्हाट इज डिग्री हियर? 3। डिग्री हियर इट इज 3। सो पहली एक्सरसाइज में कुछ है ही नहीं, जीरोस का कांसेप्ट रखा है। अब आपने जीरोस फाइंड किया है 9th स्टैंडर्ड, इफ यू रिमेंबर। चलो अब जीरोस की बात करते हैं। नाउ इफ यू हैव अंडरस्टैंड द ग्राफिकल फॉर्म, वी विल गो ऑन टू द टॉपिक ऑफ जीरोस। जीरोस, सो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ जीरो? मैं अक्सर 10th स्टैंडर्ड वाले जब 11th में आते हैं तो ये सवाल पूछता हूँ, व्हाट इज द इंटरप्रिटेशन ऑफ जीरो? तो कई लोग क्या बोलेंगे पता है, आपने 9th में पढ़ा होगा, ये सर अगर आपको पॉलीनोमियल ये लीनियर दिया था 2x plus 3 दिया है, इसका जीरोस 9th में आपने फाइंड किया था, आपने क्या जीरोस फाइंड करना है तो क्या कर लेंगे? इक्वल टू जीरो। अब इसकी वैल्यू क्या आ गई? 2x is equal to क्या आ गया? -3। सो x is equal to -3/2। टेक्सटबुक में इतने सिंपल सिंपल एग्जांपल थे, किसी ने मेहनत किया होगा तो किसी ने ये काम भी किया होगा। p of x is equal to अगर 4x square plus 7, 7 4 is 28, 14 2 is 16x। तो किसी ने कोई ने ये भी किया, इसका जीरोस फाइंड करना था तो p of x इक्वल टू क्या लेना था? जीरो। नाउ क्यों इक्वल टू जीरो ही लेते थे, ये मेरा सवाल है। वहां पे भी आपने कर लिया था 9th स्टैंडर्ड में, इक्वल टू जीरो ले लिया, क्यों? व्हाई? चलो इफ यू ड्रॉ द ग्राफ ऑफ दिस पर्टिकुलर पार्ट, आपको पता है कि ये लीनियर है तो ये लाइन आने वाली है। अब लाइन एक्स एक्सिस को कहां पे टच करती है? दैट इज द मीनिंग ऑफ जीरो। सपोज अगर मैं इसका ग्राफिकल फॉर्म ड्रॉ करूं तो ये -3/2 मतलब 1.5, -3/2 ये -1 है, ये -2 है, 1.5 यहां पे आता है, तो ये लाइन कैसी होगी पता है? ये वाली x एक्सिस को जो पॉइंट पे टच करती है वो होता है 0, x एक्सिस को जो पॉइंट पे टच करता है वो होता है 0। अब सर उसको जीरोस क्यों बोला? उसको जीरोस क्यों बोला? बिकॉज इफ यू पुट x इज इक्वल टू -3/2, x इक्वल टू -3/2 पॉलीनोमियल में रखो अंदर, तो आपको वैल्यू क्या मिलेगी? जीरो। आपको वैल्यू क्या मिलेगी? जीरो। अब सवाल ये सर इक्वल टू जीरो ही क्यों लिया? तो ये क्या है? व्हाट इज दिस बेटा? x एक्सिस। किसी को याद है x एक्सिस का नाम क्या है? x एक्सिस का एक्सिस का
लेकिन x एक्सिस के ऊपर कुछ जीरो होता है, वो क्या होता है पता है, y इज इक्वल टू जीरो। सो ये लाइन हुआ y के बदले इधर नाम कौन सा दिया है पता है, px। ये पूरी ये जो लाइन है वो क्या है, y एक्सिस। ये जो लाइन है वो कौन सी है, दिस इज योर सॉरी x एक्सिस। x एक्सिस का नाम क्या है, एब्सिसा तो है लेकिन उसको इक्वेशन फॉर्म में कैसे लिखेंगे, इसको इक्वेशन के फॉर्म में कैसे लिखेंगे, y इक्वल टू जीरो। सो y का नाम इधर क्या दिया है, आपने जब नाइन्थ में ग्राफ ड्रॉ किया था याद करो, आपने ग्राफ ड्रॉ किया था कि नहीं किया था, किया था तो आपने x की वैल्यू रखी थी और आपको ph मिला था, हाँ या ना, आपने x की वैल्यू रखी थी आपको क्या मिला था, ph। अगर x की वैल्यू में 1 2 3 लिखूंगा तो आई विल गेट ph और नॉट, आपने ऐसा टेबल बनाया था कि नहीं बनाया था, इधर x ये क्या है ph, तो आपने दो पॉइंट कैसे रखा था 1 2 तो ये 1 ये 2 तो इधर रखा था कि नहीं रखा था, तो व्हाट इज दिस वैल्यू, y की वैल्यू है, क्या नाम था उसका, y, y एक्सिस का पॉइंट है। अब बहुत डिटेल में नहीं जाना तो आप दिमाग में इतना रखो, व्हाट इज द इंटरप्रिटेशन ऑफ जीरो, टेल मी व्हाट इज द इंटरप्रिटेशन ऑफ जीरो, एनी ग्राफ दैट टच x एक्सिस एंड दैट पॉइंट्स आर जीरो, एनी लाइन और क्वाड्रेटिक कर्व या फिर क्यूबिक कर्व कोई भी हो अगर वो x एक्सिस को टच करता है तो वो टचिंग पॉइंट का नाम क्या है, जीरो है। वो टचिंग पॉइंट का नाम क्या है, जीरो है। इज इट क्लियर, क्या क्या क्लियर हुआ, ओके सी इंटरप्रिटेशन ऑफ जीरो थोड़ा क्लियर कर लेते हैं। सी मैंने ये जीरो फाइंड कर लिया, मैं 2x plus 3 equal to 0, why we are writing 0 बेटा, because x axis के ऊपर px value क्या होती है, 0 होती है, x axis के ऊपर px की value क्या होती है, 0, इसीलिए हम 2x plus 3 equal to क्या लिखते हैं, 0, हम find क्या कर रहे हैं, 0 का मतलब x axis का touching point, क्या find कर रहे हैं, ये line x axis को कहाँ पे touch कर रही है, कहाँ पे touch किया इसने, minus -3/2 पे टच किया, कैसे पता चला, यहाँ से। अब इसका भी फाइंड करते हैं, चलो 4x² + 16x + 7, अब ये x एक्सिस को पहले तो ये क्लियर करो 4 इज ग्रेटर देन 0, सो ये कौन सा है, पैराबोलिक पैराबोलिक अपवर्ड है, अब अपवर्ड है तो ये कहाँ कहाँ टच करता है, ये अपवर्ड है तो कहाँ कहाँ टच करेगा, चलो इसका फैक्टराइजेशन फाइंड करना, चलो 4x² + 16x + 7 इक्वल टू 0, ये इक्वल टू 0 क्यों लिया, ps x एक्सिस में क्या होता है 0, और 0 का मतलब होता है x एक्सिस के पॉइंट, ये कर्व x एक्सिस को कहां टच करेगा, ये हम फाइंड कर रहे हैं, समझ में आ गया, आर यू गेटिंग द पॉइंट, ये क्या, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ 0 कोई पूछेगा तो, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ 0, चलो a क्या है, a इक्वल टू क्या है 4, b इक्वल टू क्या है 16, c इज इक्वल टू क्या है 7, 7 4 जा 28, चलो 28 को स्प्लिट करना है, कौन से टेबल में 28 आता है, 7 4 जा 28 होता है, लेकिन 7 प्लस 4 क्या होगा, लाइन टू लाइन चलो, फिर डायरेक्ट मत जाओ, 1 28 जा क्या होता है 28, 28 प्लस 1 क्या होता है 29, ये हमें चाहिए क्या 16, ये नहीं चलेगा, 2 के टेबल में जाओ, चलो 2 14 जा 14 प्लस 2 क्या होता है 16, चलेगा कि नहीं चलेगा, ये स्प्लिटिंग मेथड, दिस इज कॉल्ड स्प्लिटिंग मेथड, और आपने 9th में किया होगा, भूल गए हैं, विल डू दिस एग्जांपल इन डॉट डॉट वन, ओके सो 4x² + 16 को हम कैसे सेपरेट करेंगे, 2x + 14, कई लोग कंफ्यूज हो गए, सर मुझे 14 पहले लिखना है, नो प्रॉब्लम राइट 14 फर्स्ट, आंसर सेम ही आएगा, आगे कोई 2 लिखे या 14 लिखे आंसर विल बी वन एंड सेम, चलो यहाँ से कॉमन क्या निकलेगा, x 2x कॉमन निकला, क्या बचा अंदर 2x + 1, 2x कॉमन निकला, 2x ये बाहर गया तो 2x plus 1, यहाँ से क्या कॉमन निकलेगा 7, क्या बचा 2x plus 1 equal to 0, so इसका फैक्टर होगा 2x plus 1 प्लस 7 इक्वल टू 0, अब हम 0 फाइंड करेंगे तो क्या आने वाला है 2x इज इक्वल टू, चलो 2x प्लस 1 इक्वल टू 0, सो 2x इज इक्वल टू क्या -1, x इज इक्वल टू -1/2, एनी प्रॉब्लम,
ये लीनियर का किया कि नहीं, ये क्वाड्रेटिक में दो लीनियर ही बनेंगे। क्वाड्रेटिक में क्या बनेंगे? दो लीनियर, तो उसको इक्वल टू जीरो ले लो। अब यहाँ पे क्या होगा बोलो, 2x + 7, 2x + 7 इक्वल टू जीरो, सो 2x इज इक्वल टू -7, सो x इज इक्वल टू -7/2। टू वैल्यूज वी गॉट, दिमाग में क्लियर करो, x एक्सिस को ये कर्व दो पॉइंट पे टच करेगा, कौन से दो पॉइंट है? -7/2, -1/2। चलो मैं इसका ग्राफ ड्रॉ करूंगा, तो व्हाट विल बी द ग्राफ? पहले तो ये पता होना चाहिए कौन के अपवर्ड है या डाउनवर्ड है। अपवर्ड है। अब x के दो पॉइंट दोनों नेगेटिव है, तो दोनों नेगेटिव मतलब चलो एक तो ये 1 हुआ -1, 7/2 का मतलब 3.5, सो अराउंड अराउंड यहाँ कहीं पे होगा बराबर। सो सपोज -7/2 एंड -1/2 यहाँ कहीं पे होगा, सो ये ग्राफ कैसा बनेगा? दिस इज -1/2, दिस इज -7/2, 1 के कैसा है? अपवर्ड है। दिस इज योर ग्राफ, दिस इज योर ग्राफ। Okay, students, so we will continue with the example one. Look into the diagram and how many zeros are there, you have to find answer. चलो, ये जो graph है, please pay attention here. ये graph कितने point पे x-axis को touch कर रहा है? Only one point. So how many zeros? How many point graph is touching to? Two zeros. How many here? One, two, three. One. X axis की बात चल रही है, it is not about y axis, only we are looking for the line or a graph touching x axis. चलो यहाँ पे one. How many here? One, two, three, four zeros. Any problem? Easy है कि नहीं है? Further. This is the advantage of digital board, because before we were not writing the question. Before what was happening, we were explaining and going. Now we are writing, explaining and going. So it is making difference, watch it. Okay, what we are looking for? Zeros. Chalo, first example, isme ye jo line hai, x axis ko touch kar rahi hai kya? Nahi, so zero zeros. Ek bhi zeros nahi. Matlab ek bhi jagah pe x axis ko touch karega nahi. It will not touch x axis. How many point? One zero. How many points? 1, 2, 3. Three zeros. Okay? How about this? Two. 1, 2, 3, 4. Very good. Three. यहाँ पे ध्यान से 1, ये भी टच कर रहा है 2. Three. Okay, so first exercise is over. The matter of zeros is over. Write the first question. Find the zeros of the quadratic equation. So पहला काम क्या करना है आपको? Zeros find करना है. किसका? तो p of x आपको दिया है. कौन सा है? x² + 7x + 10. ये आपको 9th standard का सवाल है. Find zeros. So find, to find zeros क्या करना है? p of x equal to क्या ले लेंगे? Zero. So what is p of x? x² + 7x + 10 equal to zero. What is a for? 1. B for 7, C for 10. ये पता ना क्या है? Coefficient of x square. B क्या है? B क्या है? Coefficient of x. What is C? A C. A and C. 10 ones are 10. अब 10 को separate करके लाना है 7. Very good. 2, 5 are 10. 5 plus 2. किसी को इसमें problem है क्या? अगर है तो बहुत सारे example करेंगे, हो जाएगा. Okay, don't worry. So we are into the two zeros. चलो ये क्या होगा आगे? x² + 2x + 10 equal to zero. क्या factor निकलेगा? X. Here it is x + 2 + 5. क्या बचा? x + 2 = 0. Common क्या निकलेगा? What is here? x + 5. Equal to zero. So यहाँ से आगे x plus two equal to zero का मतलब x is equal to -2, x is equal to -5. Here with two zeros, एक का नाम दे देंगे अल्फा, दूसरे का नाम दे दो बीटा. So two zeros. यहाँ तक मैंने वो सवाल भी करके दिया था.
ओके नाउ व्हाट इज द न्यू थिंग फॉर यू चलो वेरीफाई करना ध्यान दो इधर नाउ वंस वी गॉट जीरोस व्हिच आर द टू जीरोस वी हैव माइनस टू एंड माइनस फाइव सो डू सम ऑफ द जीरोस सम ऑफ जीरोस चलो सम करते हैं जीरोस का सम जीरोस का एडिशन सो क्या होगा माइनस टू माइनस फाइव माइनस टू माइनस फाइव क्या होता है माइनस सेवन नाउ माइनस सेवन से और आपका सवाल देखिए सी व्हाट इज सेवन कुछ जगह पे है माइनस को सेपरेट कर लूंगा माइनस ऑफ सेवन बाय नीचे कुछ नहीं है तो मैं वन लिख लूंगा नाउ व्हाट इज सेवन हियर बोलो सेवन क्या है व्हाट इज सेवन बी का मतलब कोएफिशिएंट ऑफ एक्स व्हाट इज वन कोएफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर सो दिस इज योर न्यू फॉर्मूला माइनस बी बाय ए सो आपको मेहनत करने की जरूरत नहीं है आपको डायरेक्ट सम ऑफ द जीरोस मिल जाएगा आपने इतनी मेहनत की यू गॉट टू जीरोस एंड फिर आपने क्या किया ऐड किया क्या ऐड किया अल्फा प्लस बीटा व्हाट इज दिस एडिशन अल्फा प्लस बीटा सम ऑफ द जीरोस का मतलब है अल्फा प्लस बीटा सम ऑफ द जीरोस इज अल्फा प्लस बीटा सम ऑफ द जीरोस इज अल्फा प्लस बीटा क्या मिला माइनस सेवन आइदर डायरेक्ट लाओ मेहनत करो और लाओ या फिर फॉर्मूला याद रखो व्हाट इज द फॉर्मूला अल्फा प्लस बीटा इज इक्वल टू माइनस बी बाय बी फॉर कोएफिशिएंट ऑफ एक्स ए फॉर कोएफिशिएंट ऑफ एक्स सो हम रिलेशन वेरीफाई कर रिलेशन फाइंड आउट कर रहे हैं कौन सा रिलेशन जीरोस का एंड कोएफिशिएंट ऑफ द पॉलीनोमियल का क्या फाइंड कर रहे हैं हम रिलेशन किसका जीरोस का एंड कोएफिशिएंट ऑफ द पॉलीनोमियल का सो एक रिलेशन ये आया कि सम ऑफ द जीरोस का क्या होगा माइनस बी बाय दूसरा प्रोडक्ट ऑफ द जीरोस प्रोडक्ट ऑफ द जीरोस अल्फा इंटू बीटा व्हाट इज अल्फा इंटू बीटा सी माइनस टू इंटू माइनस फाइव माइनस माइनस प्लस फाइव टू जा टेन टेन के कुछ नीचे कुछ नहीं है तो वन व्हाट इज टेन सी बाय ए टेन क्या है कॉन्स्टेंट वैल्यू है कि नहीं है सी है कि नहीं है वन क्या है ए सी बाय ए का फॉर्मुलेशन ये हुआ कॉन्स्टेंट अपॉन कोएफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर सो न्यू फॉर्मूला दैट वी आर टॉकिंग अबाउट इज सम ऑफ द जीरो एंड प्रोडक्ट ऑफ द जीरो कोई भी पॉलीनोमियल हो इसका जनरल फॉर्म हमने अब क्या डिराइव किया है समझो पी ऑफ एक्स इज इक्वल टू अगर आपके पास ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी है और इसके दो रूट है एक है अल्फा दूसरा है बीटा वो मेहनत करके ला सकते हैं जैसे ये किया ओके एंड डायरेक्टली विदाउट सॉल्विंग अल्फा एंड बीटा अल्फा प्लस बीटा क्या होगा माइनस बी बाई ए एंड अल्फा इंटू बीटा क्या होगा सी बाई सो दिस इज अ जनरल फॉर्मूला दैट यू हैव टू रिमेंबर दैट फॉर एनी पॉलीनोमियल क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल दीज आर व्हाट जीरोस ये क्या है जीरोस है अब जीरोस के ऊपर से आपको डायरेक्ट सम ऑफ द जीरोस क्या करेंगे सम ऑफ द जीरोस एंड ये क्या है प्रोडक्ट ऑफ जीरोस क्या होगा सम ऑफ द जीरोस माइनस बी बाय ए एंड प्रोडक्ट ऑफ द जीरो क्या होगा सी बाय ए बी सी आपको पता है क्या है ए इज फॉर कोएफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर बी इज कोएफिशिएंट ऑफ एक्स एंड सी इज कांस्टेंट सी इज कांस्टेंट ओके सो अभी कोई